Next we'll be trying this vanilla with strawberry custard. Excited for this. आजकल मुझे कुछ ज्यादा ही strawberries अच्छे लगने लग गए. Cheers. ये वाला बहुत ही अच्छा है. हाँ, same. इसका strawberry custard बहुत मस्त है. In fact, custards are supposed to be ऐसा smooth. Moving on. भाई वो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है. The mocha. Cheers. भाई. ओ भाई. Coffee bite chocolate. कॉफी को बोलने वाला था पर हाँ कॉफी को सेम हाँ तो इमेजिन कॉफी को या कॉफी बाइट सेम फ्लेवर है बट एलिवेटेड ऑब्वियसली क्रीमी बट यू नीड टू बी फैन ऑफ स्मूथ टेक्सचर्स फॉर दिस. तो इसको हम दोनों का रेटिंग है आ गया है. यस